कैसे हो? जी इस वक्त कराची के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर तेज़ और हल्की बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। शाम गाँव के अंदर सब मौजूद है और इस वक्त यहाँ तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। और वैसे मौसमियात के अवकाश के मुताबिक कराची के अंदर बारिश का मुकम्मल तौर पर फाल है। और इस वक्त शाह फैसल मलिक के साथ साथ M9 मोटरवे गुजरे के बाद शामी अतलाफ के इलाकों कराची एयरपोर्ट पर तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। और कराची के शहरी इस मौसम को जो है भरपूर तरीके से इंजॉय कर रहे हैं। इस रोज़ मूसलाधार बारिश होती है और आज फिर मूसलाधार बारिश का सिलसिला कराची में शुरू हुआ है। और यकीनी तौर पर कराची की शहरी इस बात को समझ रहे हैं कि सिलसिला प्रकार है। और जब गर्मी की शिद्दत जब होती है तो उसके मुताबिक शहर और निकल सामने आते हैं और मोटरसाइकिल पर जाने वाले अफराद को भी आप देख रहे हैं कि इस मौसम को भरपूर तरीके से इंजॉय कर रहे हैं। और इस वक्त बारिश का सिलसिला शुरू हुआ है तो फिर अपने शिद्दत के अंदर इजाफा होता रहेगा। वैसे मुख्तार भी बताते हैं कि आइंदा 24 घंटे के दौरान भी बिल्कुल तेज बारिश का सिलसिला कराची और इलाकों में बरकरार रहेगा।